हेलो भाइयों, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम भाइयों। आज की वीडियो में हम बात करने वाले कबूतर की खांसी का देसी इलाज जो हमारे भाई कबूतरों को हो जाती है। खाओ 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 करता रहता है भाई कबूतर, दाना वाना भी नहीं चुग पाता है भाई, कबूतर को बहुत दिक्कत आती है। तो इसका देसी इलाज क्या है भाई, आपको करना क्या है, एक अदरक ले लेनी है। अदरक आपने इतनी लेनी है, चने के दाने के बराबर आपने अदरक ले लेनी है। उसे एक कूट लेना है, बिल्कुल अच्छे तरीके से कूटना आपने, जब तक उसका रस ना निकल जाए। बढ़िया तरीके से उसे पीस लेना अदरक को चने के दाने के बराबर। फिर आपने उसमें नमक गेर देना, एक चुटकी नमक गेरना, बस एक चुटकी, हल्का सा नमक उसमें गेर के आपने उसकी गोली बना लेनी है। कबूतर को दाना चुगाने के बाद आपने सुबह शाम एक गोली दे देनी है भाई। इससे आपका कबूतर भाई 100% कबूतर की खांसी भाई सही हो जाएगी 3 से 4 दिन के अंदर अंदर। सुबह शाम देनी है भाई। नमक सिर्फ एक चुटकी गिरना, हल्का सा, ज़्यादा नमक नहीं गिरना मेरे भाई। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना।